भाई, हसीब भाई। तो भाई आप लोगों को तो पता ही है पाकिस्तान के काफ़ी इलाकों में सैलाब आया हुआ है, लोग अपने घर से बेघर हो गए हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आपसे जितना हो सके उनकी मदद करें, उनका साथ दें, उनके खाने पीने का इंतज़ाम करें। और अभी बस मैं कुछ सामान लेने जा रहा हूँ उनके लिए, तो आपको ला के दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैं सामान ले आया हूँ, और कोशिश करिएगा उनको इस तरह का आइटम दें जैसे रेडी टू ईट। आप अगर पकाने वाला देंगे, घर तो है नहीं उनके पास, वो तो परेशान हो जाएंगे। रेडी टू ईट आइटम दें, पैकेट खोलें और खा लें। आए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखें जैसे कि बिस्किट हो गए, चने हो गए, जूस हो गए। अगर आपको इससे बेहतर कुछ लगता है तो आप वो दे दें। और कपड़े जितने में अरेंज कर सकते हैं उतने करें, इसमें बड़ों के भी हैं, बच्चों के भी हैं। इससे बेहतर अगर आपको कुछ और लगता है तो आप वो दें। और प्लीज़ कोशिश करिएगा आप शो ऑफ ना करें। मैं तो आपको खाली सैंपल दिखा रहा था ताकि आप समझ लें किस तरह का आइटम दें। और अगर आपको इससे ज़्यादा बेहतर लगता है तो आप देख लें अपने हिसाब से। और आपको पहुँचाना इस तरह है जैसे यहाँ पे बहुत सारे इदारे काम कर रहे हैं, जिस पर आपको ट्रस्ट हो आप उनको दें। तो दोस्तों आप तक ये मैसेज पहुँचाना था। अब दुआ है अल्लाह पाक उनके लिए आसानी करे और हमारा दिया कबूल फरमाए। बस आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट व्लॉग में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।